हेलो दोस्तों, कैसे हो सब दोस्तों। आज जो है ये टेबल फैन है मेरे पास रिपेयर के लिए। तो इसको रिपेयर करने के दोस्तों आज इसको खोल के मैं रखा हूँ। देखिए इसका पंखा वगैरह सब कुछ निकाल दिया हूँ। तो ये देखिए इसका पावर वगैरह सब कुछ चेक कर लिया हूँ मैं। और पंखा जो है देखिए पूरा जाम है ये। तो इसको रिपेयर करेंगे हम लोग आज। देखेंगे इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो आइए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों पहले इसको खोल लेते हैं हम लोग। तो दोस्तों जब तक मैं ये मोटर को खोल लेता हूँ, इसका कवर वगैरह निकाल लेता हूँ मोटर का। चैनल में नहीं हो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि ऐसे ही छोटा मोटा वीडियो मैं जब भी अपलोड करूँगा आप लोग को जो है इसका नोटिफिकेशन मिल सके। तो ये देखिए पहले ये सारा चीज़ आप लोग खोल लीजिए। मोटर को खोलने से पहले जो है मैं स्टेप बाय स्टेप वीडियो को थोड़ा स्किप करके जो है फास्ट करके मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। गर्मी के मौसम में ये पंखा का समस्या जो है हर किसी के साथ में हो सकता है। और सिर्फ ये टेबल फैन का ही नहीं है, सीलिंग फैन वगैरह जो भी है इसका भी जो है प्रॉब्लम ये गर्मी के मौसम में ही होता है। 24 घंटे हम लोग जो है पंखा को चालू रखते हैं। तो ये देखिए ये स्क्रू वगैरह निकालने के बाद ये मोटर का जो कवर है ये निकल आता है। साफ जो है ये रोटर को निकालने के लिए आपको जो है सामने का जो कवर है इसको निकालना पड़ेगा। और पंखा को देख करके ऐसा लगता है कि पंखा जो है कोई खोला है, इसको खोल करके जो है रिपेयर करने की कोशिश किया, लेकिन जो है रिपेयर नहीं हो पाया। तो ये सामने का कवर निकालने के बाद जो यहाँ पे एक लॉक लगा रहता है ये पंखा के लिए, तो ये लॉक को पहले निकाल दीजिए। ये आराम से चला जाता है। थोड़ा सा इसमें जो है आप हथौड़ा या कुछ भी चीज़ से जो है थोड़ा सा इसको मार देंगे तो जो है इस तरह से कटिंग प्लेयर की मदद से फिर खींच लीजिए, अपने आप चला आएगा। अभी देखिए दोस्तों ये रोटर को हम लोग निकाल देंगे। निकालने के बाद जो है ये देखिए पहले आपको क्या चेक करना है। ये देखिए ये जो साफ़ है इसको पहले एक बार आप जो है कपड़े में अच्छी तरह से पोंछ लीजिए, साफ़ कर लीजिए। सामने वाशर लगा रहता है, ये वाशर ध्यान से देखिएगा, ये कहीं गिर जाएगा तो फिर मिलना मुश्किल है। ये वाशर को ध्यान से देख करके आप लोग काम कीजिएगा। तो ये रोटर को साइड में रख देते हैं। पहले ये जो बुश यहाँ पे लगा रहता है इस टेबल फैन स्टैंड फैन जो भी है इसमें बुश जो है लगा रहता है, क्योंकि इसमें बेयरिंग सिस्टम नहीं है। तो इसको भी एक बार हम लोग जो है पोंछ लेंगे। एक बार अगर मिट्टी का तेल है तो मिट्टी का तेल लगा करके थोड़ा सा इसको साफ़ कर दीजिए, क्योंकि काफ़ी जो है गंदगी जमा रहता है इसमें, ये जो भूस है इसके अंदर। तो ये देखिए दोस्तों पहले इसको पोंछ दिया हूँ मैं। कहीं ना कहीं कोई इसको खोल करके कुछ ना कुछ छेड़छाड़ किया है दोस्तों। ये देखिए ये यहाँ पे साफ जो है स्मूथ होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे देखिए पूरा घिस चुका है सामने तरफ में। और पीछे तरफ में तो सही है। देखिए यहाँ पे हथौड़ी का दाग भी पड़ा हुआ है। कोई हथौड़ी से जो है सांप को आगे पीछे करने की कोशिश किया होगा। तो
या टेबल जो भी हो, मोटर वगैरह जो भी हो, जब इसमें हम लोग सप्लाई देते हैं तो ये देखिए दोस्तों मेरे पास स्पेयर में है। तो ये एक्चुअली पीतल का तो नहीं है मेरे पास, लेकिन ये आयरन का मार्केट में आराम से अवेलेबल मिल जाता है। तो ये आयरन का ये बुश जो है आराम से चल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। इसको लगा करके देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं पहले। तो ये देखिए सांप जो है सामने तरफ में भी जो है कटिंग प्लेयर या कुछ चीज़ से वो लोग जो है कुछ पकड़ने की कोशिश किया होगा, दबाया होगा, इसको खींचने की कोशिश किया होगा, या तो कटिंग प्लेयर से पकड़ा होगा इसको। तो सांप जो है सामने तरफ में भी काफ़ी दाग पड़ चुका है, जिसकी वजह से देखिए बुश भी जो है आराम से अंदर नहीं आ रहा है, लेकिन काफ़ी टाइट लग रहा है यहाँ पे। तो जैसे कि पुराना बुश में आप लोगों ने देखा जो है सांप जो है आराम से चले जाता है और जो है ढीला पड़ रहा था वहाँ पे, और ये नया बुश में देखिए कैसे इसमें टाइट हो रहा है। तो कहीं ना कहीं बुश का ही प्रॉब्लम है, हम को बुश जो है चेंज करना पड़ेगा। ये देखिए दाग जो है इतना बड़ा नहीं है, लेकिन बुश जो है अच्छी तरह से यहाँ पे सामने बैठ गया है। आप थोड़ा सा ऐसे मार के देखेंगे तो इसमें आवाज़ आने लगेगा अगर इसमें ढीला पड़ने से। तो ये जो टेबल फैन, स्टैंड फैन वगैरह है दोस्तों, इसका बुश जो है इसको चेंज करने के लिए जो है आपको बहुत ध्यान से जो है इसको खोल करके चेंज करना पड़ेगा। एक स्टैंड फैन, टेबल फैन में एक और सिस्टम आता है जहाँ पे ये जो बुश का जो लॉक है जो पकड़ा है, बुश को पकड़ के रखते हैं, वो स्क्रू सिस्टम में रहता है। उसमें होने से तो अच्छा है, आराम से आप जो है स्क्रू को निकाल करके बुश को चेंज कर सकते हो। लेकिन इसमें ये सब जो कस्टर का जो बॉडी है, इसमें देखिए इसमें जो बुश का जो लॉक है ये परमानेंट जो है सील करके रखा हुआ है इसको। तो कंपनी इसको इसके लिए सील कर देते हैं कि कोई इसको खोल ना पाए और जो है इसको रिप्लेस नहीं कर पाए, क्योंकि कंपनी भी काफ़ी चालाक है। इसको रिपेयर करते करते चलाएंगे तो उसका नया फैन कौन खरीदेगा फिर। तो देखिए इसको निकालने का भी तरीका है। ये जो लॉक है इसमें 6 या 7 इसमें टिप रहता है पकड़ने वाला बुश में। तो उसको जो है आप आराम से ऐसे स्क्रूड्राइवर में मदद से, ज़्यादा ज़ोर से मत कीजिएगा, क्योंकि ये अगर फट गया और जो है डैमेज हो गया तो आपको जो है ये चीज़ जो है ये लॉक जो है मार्केट में मिलना बहुत ही मुश्किल है। आप आराम से इसको दबा करके थोड़ा सा ऊपर कर दीजिए। से आप थोड़ा सा पुश कर दीजिए। और देखिए ये पुश जो है आराम से बाहर आ गया है। तो ये देखिए ये पुराना वाला पुश जो ओरिजिनल कंपनी जो है लगा के देते हैं, और ये जो मार्केट में मिलता है। लेकिन इसमें इतना अंतर नहीं है दोस्तों, आराम से जो है ये जो पुश में मैं लगा रहा हूँ इसको लगा करके आप 5-6 साल आराम से चला सकते हो इसको, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये 50-60 रुपये में मिल जाता है आराम से। तो जो लॉक का जो टीट है इसको आप थोड़ा सा ऐसा कटिंग प्लेट की मदद से थोड़ा सा ऊपर कर लीजिए, क्योंकि आप उसको जो है आपको अंदर भी डालना पड़ेगा। तो इस तरह से ये डाल करके थोड़ा सा मार करके देख लीजिए। अगर बुश अंदर चला जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप थोड़ा सा फिर
चलिए पहले इसको फिटिंग कर लेते हैं हम लोग। फिटिंग करके चलिए चेक करते हैं इसको, मशीन फैन को चला के देखते हैं। अगर फैन घूम जाएगा तो अच्छी बात है। फैन वगैरह जो है ये बूस वगैरह जो सीलिंग फैन में भी जैसे बेयरिंग होता है, सीलिंग फैन में जैसे बेयरिंग होता है तो अपना टेबल फैन स्टैंड फैन में बूस होता है। तो मोटर वगैरह जो भी है इसमें जब हम लोग सप्लाई देते हैं तो ये एक तरफ में खींचता है दाएं या बाएं तरफ में, और अगर आपको बेयरिंग वगैरह बूस वगैरह लूज है तो ये जो है एक साइड में जा कर के जो है आपका स्टेटर में जो है लग जाता है और जो है पंखा जो है नहीं घूम पाता है। तो यही कारण होता है बेयरिंग या बूस खराब होने के बाद जो है पंखा जो है सप्लाई अंदर जाता है, आवाज़ भी आता है आपका। मोटर को आप हल्का सा हाथ लगा करके देखेंगे तो उसमें आवाज़ आने लगता है, लेकिन मोटर जो है नहीं घूम पाता है। तो चलिए इसको फिटिंग कर देते पहले। दोस्तों चैनल में नए हो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और वीडियो में बने रहिए दोस्तों। वीडियो जो है काफ़ी मज़ेदार वीडियो बन रहा है अभी, और आप लोग भी प्लीज़ जो है सपोर्ट कीजिएगा चैनल को। अगर जो है मेरा बोलने का तरीका अगर सही है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पहले से जो है काफ़ी कोशिश करके जो है मैं काफ़ी सुधार रहा हूँ, अभी कोशिश कर रहा हूँ अच्छी से आप लोग को जो है समझाने के लिए। तो ये देखिए लगाने के बाद जैसे मैंने स्क्रू ड्राइवर से जो है सांप को थोड़ा सा मार करके जो है ऊपर नीचे से मार करके एडजस्ट किया, ऐसे एडजस्ट करके जो है रोटर को घुमा करके देख लीजिए। रोटर फ्री घूम रहा है तो सही बात है, नहीं तो थोड़ा सा फिर जो है स्क्रू ड्राइवर से रोटर का जो साफ है इसको ऊपर नीचे मार करके, ये देखिए टेस्ट करके देख रहा हूँ और पंखा जो है घूमने लगा है। तो अच्छी बात है दोस्तों, अपना प्रॉब्लम जो है बुश में ही था, अब उसको चेंज किया, पंखा जो है घूमने लगा है। तो चलिए इसको फिटिंग कर देते हैं हम लोग। फिटिंग करके इसका फैन वगैरह जो भी है इसको लगा करके जो है चालू करके देख लेते हैं एक बार। तो वीडियो में बने रहिए दोस्तों अंत तक प्लीज़। तो दोस्तों फाइनली इसका असेंबली हो गया है, तो इसको चला करके पावर देके देखते हैं हम लोग, चेक कर लेते हैं। ये देखिए इसमें सप्लाई दे दिया हूँ मैं, और ये देखिए 1 नंबर 2 नंबर पंखा जो है दाएं बाएं भी घूमने लगा है, और जो है आवाज़ भी नहीं है इसमें। पंखा जो है काफ़ी स्मूथ घूम रहा है अभी। ये देखिए 3 नंबर। आप एक बार सारे का सारे जो जितना भी स्पीड है 1 2 3 पूरे को एक बार अच्छी तरह से चेक कर लेना पहले। ये देखिए पंखा जो है 3 नंबर में अभी चल रहा है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और एक हम सब ज़रूर दे दीजिएगा, और वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू।